अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। आज मेरे दोस्त अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको एक ऐसे नायाब क्वालिटी के आपको जानवर दिखाने लगे हैं। मेरे भाई आपने वीडियो मुकम्मल आपने एंड तक आपने देखनी होगी। आज इस वीडियो में ना मेरे भाई जो भाई कमेंट करेंगे ना और जिस पे ज़्यादा लाइक आएंगे ना, जिस कमेंट पे ना, वो एक जानवर फ्री लेगा। आज इस वीडियो में ऑफ़र है मेरे भाई, ऑफ़र ना ठुकराए मेरे भाई। और एक बंदे का अगर कमेंट में एक बंदा अगर कमेंट किया है ना, उस पर लाइक ज़्यादा आ रहे हैं, उसको जानवर फ्री गिफ्ट दूंगा, उसके पैसे बिल्कुल नहीं होंगे। ये ऑफ़र कौन दे रहा है, किसके कौन बंदा दे रहा है, सारे इस वीडियो में आपको तफसील आपको बताऊंगा। वीडियो आप दोस्त मुकम्मल देखने होगी। देखिए मेरे भाईजान, हमारी ये कोशिश होती है, हमारी कोशिश क्या होती है, आपको कहते हैं मेरे भाई जहाँ तुम्हारा दिल मुतमईन है आप उधर से जानवर ख़रीद लेने करें, लेकिन ख़रीदने से पहले आप होशियार रहे हैं। लेकिन आप रेट कम फार्म करें, किसी की बातों में मत आया करें। लोग बहुत होते हैं जो लालच देते हैं। लालच वाला आदमी जो लालच में आता है ना, वो नुकसान खा लेता है, उसको धोखा मिलता है, क्योंकि वो उसने खुद लालच की है। देखें ये जानवर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है ना, इसके आपको ओरिजिनल रेट आपको मिलेंगे। ओरिजिनल रेट डेरा गाजी के आगे क्या निकल रहे हैं। देखिए मेरे भजन, जाके मंडियों के आपको वीडियो दिखाता हूँ, मंडियों के मालिक से रेट पूछ के बताता हूँ। जो ज़्यादा कहता है यार 30,000 की चीज़ है, मैं कहता हूँ यार 30,000 की नहीं है, तो आप या 20,000 की या 25,000 की, तुम क्यों रेट ज़्यादा करते हैं। देखिए यार, एक बंदा इतना दूर से आता है, उनकी कदर करनी चाहिए, उनको ओरिजिनल रेट मिलना चाहिए। बहुत ऐसे गोट फार्म वाले लोग आए जो कहते हैं यार डेरा गाजी खा के यहाँ के लोगों को ओरिजिनल रेट का पता ना चले, हम रोज़ी कैसे कमाएँगे। यार देखिए मैं 300 रुपये जानवर के लेता हूँ, अगर मुझ पर इतबार है, मैं 300 रुपये जानवर का लूँगा ना, इंशाअल्लाह के हुक्म से मेरे भाई आपको ओरिजिनल रेट आपको लेके दूँगा। डेरा गाजी खा के ओरिजिनल रेट क्या निकल रहे हैं, आप तसल्ली से ओरिजिनल रेट चेक करना, फिर मुझसे रब्ता करना। बाकी ये बैक कैमरे सारी तफसील डिटेल आपको बताता हूँ, वीडियो मुकम्मल देगा। बहुत कम पैसे हैं यार, इनका रेट बहुत मुनासिब रेट में ये लाट में लगे। आपको बैक कैमरे से सारी तफसील इंशाअल्लाह के हुक्म से मेरे भाई आपको बताते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है यूसुफ भाई, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। काफ़ी दोस्त ये कह रहे थे आप जिस तरह 24 में इतना ऑफर देते थे ना, 24 में आप इसी तरह एक हमें लाट बना के दें जो मुनासिब कीमत में हो, कम पैसे में, जिस तरह हम देखते ही ओके कर ले। क्योंकि ये लाट है ना, टोटल 10 दाने हैं, एक ब्रीडर है और 9 जो है ना भेड़े हैं, ठीक है। और नस्ल क्वालिटी आपको बताएंगे ना इस वीडियो में। सबसे बड़ी ऑफर आपको बताने वाला, जिस भाई ने कमेंट किए ना, और कमेंट में जिसके लाइक ज़्यादा है उनको ये मुद्रा गिफ्ट मिलेगा। क्योंकि हम आज से ऑफर देना शुरू कर रहे हैं, हर बंदा इससे फ़ायदा उठाए। क्योंकि हमारे जानवर होते हैं ना, वो काफ़ी दोस्त कहते हैं आपके जिस तरह जानवर होते हैं ऑफर लगाते हो, और कुछ गरीब दोस्त होते हैं जो ले नहीं पाते, ऐसे ही शौक उनको पैदा हो जाता है हमारी वीडियो देख देख के, तो उनको भी आज से हम मायूस नहीं करेंगे। जिस तरह से कोई रेट चाहता है ना, माशाल्लाह उसी हिसाब से करेंगे रेट उसके साथ। बस एक एक करके आपको दिखाए ना नस्ल का उनकी है। ये माशाल्लाह से देखे ना लाखे में आ रही है। ये है 9 फीमेल है, एक इसके अंदर मेल है। टोटल 10 जानवर है। 10 जानवरों की प्राइस नहीं है, सस्ता पैकेज है माशाल्लाह से। जो दोस्त ये सीज़न लगाना चाहता है, मतलब ये रखना चाहता है ना, उनके लिए बेस्ट है। अगर इनकी उम्र की बात की जाए, 6 से 7 माह इनकी उम्र है माशाल्लाह से। इनके अंदर एक ब्रीडर है। ये आपको ऐसे समझ ले फ्री लाट मिल रही है। इस लाट का कोई चार्जर ही नहीं है, कोई कैसा नहीं है। मतलब जो दोस्त पहले कॉल करेगा और रब्ता करेगा वो खुश नसीब होगा। उन्होंने हमें दुआएं देनी है, वो कहेगा हमारे लिए लाट रोक दो, वो कहेगा हमारे लिए रोक दो। क्योंकि इतना मुनासिब रेट हम दे रहे हैं ना, इस तरह के कोई नहीं देगा। अगर आप डेरा गाजी खान की मंडी पे आते, किसी दूसरे गोल्ड फार्म से आते हैं ना, आप उनके रेट चेक करें, आप मुझे उनके रेट से 10 से 15,000 कम दें, आप चीज़ ले जाएं। क्योंकि हमारे रेट वैसे भी कम होते हैं हर फार्म से। आगे फार्म वाले मंडी वाले भी हमसे लेकर आगे सेल परचेज करते हैं। भाईजान जब आप डायरेक्ट मालिक से मिलेंगे ना, वो मालिक आप ही का फ़ायदा सोचेगा। ये आपको फार्म वाला या कोई मंडी वाला ये नहीं बताएगा ये वैक्सीन शुदा जानवर है या बगैर वैक्सीन शुदा है। माशाल्लाह से ये हमारे पास खड़े हुए टोटल वैक्सीन शुदा है। इनकी गर्मियों की अपनी वैक्सीन होती है, सर्दियों की अपनी होती है। क्योंकि किसी वो आप उनसे रब्ता कर ले तो जिनको मेल फीमेल का पता नहीं होता, वो खाक आपका फ़ायदा सोचेगा।
आप अपना फायदा टाइम बचाना चाहते, पैसा बचाना चाहते, आप हमसे रब्ता करें। जब आप हमसे रब्ता करेंगे माशाल्लाह से आपके फार्म भी कामयाब है, आपके जानवर भी कामयाब है। हम आपको ये मशवरा देंगे, आप हार्ड जानवर रखें, मजबूत जल्द वाले जानवर रखें, ताकि आगे आपका फार्म कामयाब हो। हम ऐसा नहीं करेंगे आपको कहेंगे ये ले जाए, ये भी मुंदरी भेड़ है, ये भी मुंदरी भेड़ है। भाईजान इनकी नस्लें होती है, इनमें कौन सा ब्रीडर आपने छोड़ना है, ये किस टाइम क्रॉस होती है और साल में कितने सूए देती है, सारा कुछ आपको बताएंगे, गाइड करेंगे आपको माशाल्लाह से। तो मैं हर वीडियो में आपको यही रिक्वेस्ट करता हूँ ना, अगर आप डेरा गाजी खान आना चाहते हैं, आ रहे हैं ना, आप हमारे फार्म का एक दफ़ा ज़रूर विजिट करें। आपको ओरिजिनल रेट का पता चलेगा। जब आपको ओरिजिनल रेट का पता चलेगा, आप वो आसानी हो जाएगी खरीदारी। अच्छा बड्डू भाई बात सुने, अगर और कोई किसी के साथ आएगा ना, मैं हर वीडियो में कहता हूँ हमारा ये रेट नहीं होगा। अगर आप मंडी पे आते हैं ना, मंडी पे भी आप हमें अकेला मिले, आप कहे बड्डू भाई हमने आपकी फलां वीडियो देखी थी, इसमें आपने ये रेट दिया था। अब जब अकेले मिलेंगे ना, मैं वीडियो के हिसाब से भी आपको लेस कर दूंगा रेट, कुछ कम कर दूंगा, क्योंकि मुझे पता है आपने 500-400 किलोमीटर सफर करके आए हैं ना, आपका किराया ही लग रहा है, खर्च चाहिए। माशाल्लाह से हम किसी दोस्त को मैं यूज़ नहीं करते, जो अगर किसी दूर से आता है ना, जो उसकी रेंज होती है माशाल्लाह से उसके मुताबिक हम जानवर दे देते हैं, किसी को आज तक खाली नहीं मोड़ा। और दूसरी बात ये है, जो दोस्त लेके गए हैं 25 के या 24 की कुर्बानी के ना, उन्होंने कहा है हमारे फार्म भी कामयाब है, जानवर हमारी सोच से अच्छे बने हैं। और दूसरी बार उनके पैसे एडवांस आ चुके, वो कहते 25 के जानवर हमें दे, वो कहते हमें दे। माशाल्लाह से हमें इतना टाइम नहीं मिल रहा, ये हम आपको छोटी सी लाट दिखा रहे, क्योंकि आप बार बार कॉले और कमेंट कर रहे थे, जिस तरह के हमें अच्छी लाट दिखाए, सस्ती लाट कम पैसों में, हम जिसमें अपना रोजी रोटी। अच्छा बड्डू भाई बात सुने मेरे भैया, टोटल तादाद के हिसाब से जानवर कितनी है? 10 जानवर है, 9 फीमेल है, 1 मेल है। 9 फीमेल और 1 मेल। अच्छा आप दोस्तों को भाइयों क्या कहना चाहते हैं, आप वो किस तरह की गोट फार्मिंग करें, कौन से जानवर रखने चाहिए, कौन से जानवर में ज़्यादा फायदा होता है? मुंदरी शीप रखे, इनमें बड़ा फायदा है, ठीक है। अगर आप पहले तो आप इस तरह की रखें, क्योंकि इसमें हर किस्म का फायदा, ये अपना चारा भी ढूंढ लेती है, इनका 1 पैसे का खर्चा नहीं है। अगर आप रखते बड़ी भेड़े तो रखे बच्चों वाली, जिसके नीचे 2-2 बच्चे, आगे वो प्रेग्नेंट भेड़े हों, ठीक है। अगर ये आपने इस तरह की छोटी लाट लेनी है ना, इसमें भी फायदा बहुत ज्यादा है, क्योंकि इसका खर्चा नहीं है। ये लाट का आज ऑफर लगी हुई है, जो खुश नसीब। उम्र क्या है बच्चों भाई? 6 से 7 माह। 6 to 7 महीने। अच्छा ठीक होगा, 6 to 7 महीने का अल्हम्दुलिल्लाह बड्डू भाई के जानवर आपको दिखा रहे हैं। 9 फीमेल 1 मेल। जो दोस्त खरीदना चाहते हैं ना, गोट फार्मिंग करना चाहते हैं मेरे भाई, और जो नए बंदे होते हैं उनको पता नहीं होता, सोचते रहते हैं हमने किस जानवर की गोट फार्मिंग करनी है। जाके जब बकरियां खरीदते हैं, जो वो जानवर लेके जाते हैं जो उनके इलाके में रह नहीं सकता, पाल नहीं सकता, फिर वो नुकसान उठा लेते हैं। देखिए मेरे भैया, काम करने से पहले ना आपने मशवरा लेना होगा। कोई कारोबार भी कोई भी करना होता है, पहले उसके लिए मालूमात ज़रूरत होती है। अगर आपने काम करना है ना, या अगर एक गोट फार्मिंग करनी है, सबसे ज़्यादा बेस्ट मेरे भाई आपको मुंदरी भेड़ों का फ़ायदा मिलेगा। मुंदरी भेड़ें ऐसी है, ये सर्दी गर्मी भूख प्यास सब कोई बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन मज़े की बात यह है कि रेट में मुनासिब होती है। जो जानवर आपको रेट में मुनासिब मिल रहा है, हार्ट है, सर्दी गर्मी भी सारा बर्दाश्त कर लेते हैं। नए बंदे के लिए जो सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है यही जानवर होता है। अगर इससे गोट फार्मिंग करेंगे ना, आपको फ़ायदा मिलेगा। पता है क्या, मैं आपको बताता हूँ। जैसे आपके सामने ये मुंदरी भेड़ें आ गई है ना, अगर ये आपके पास हो के ना बच्चे देंगे, आप ऐसा करना, जो इनके मेल होंगे ना, वो आप कुर्बानी के लिए तैयार करके आप सेल करता रहना। बाकी जो फीमेल होंगे ना, वो आप फार्मे में बढ़ाते जाना। ऐसा ही अल्हम्दुलिल्लाह इनमें फ़ायदा होता है। आपके साथ बच्चा हमने मुंदरा कैसा छोड़ा, प्योर में आपके इसका नकोड़ा देखें। सारी बात होती है ब्रीडिंग के ऊपर। जब ब्रीडिंग अच्छी हो तो आने वाली नस्ल जो होती है ना, वो अच्छी हो जाती है। बाकी बड्डू भाई से इनका रेट भी पूछेंगे मेरे भाई, क्या इनकी कार्गो ऑल पूरे पाकिस्तान में है या नहीं है, सारी तफसील इंशाल्लाह पूछ के इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हम आपको बताएंगे। वीडियो आप दोस्त मुकम्मल देखने होंगे। अगर बड़ी भेड़ें चाहिए, बड़ी भेड़ें भी मिलेंगी आपको, और आपको बड़ी भेड़ें चाहिए, बड़े भी मिलेंगे। अगर आपको मुंदरे छतरे चाहिए, जिस तरह के किसी भी कैटेगरी के जानवर चाहिए ना, आपको उसी तरह का आपको मिलेगा। अगर आप 2025 की कुर्बानी के लिए आप जानवर लेना चाहते हैं, आप छोटे बच्चे लेना चाहते हैं ना, 4 महीने के, 5 महीने के, 6 महीने के ना, वो भी आपको आसानी से आपको मिल जाएंगे। बाकी अगर आप खस्सी बकरा लेना चाहते हैं, जब बकरियाँ लेना चाहते हैं ना, हर तरह का अल्हम्दुलिल्लाह जानवर आपको मिलेगा। बाकी भेड़ों की गोट फार्म में एक बार अल्हम्दुलिल्लाह भेड़ों की गोट फार्म करें, इसमें अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही फ़ायदा।
کیونکہ ریٹ میں بہت مناسب ہوتی ہے لیکن چیزیں بہت زبردست ہے میرے بھائی. آپ اگر یہ 10 جانور کارگو اٹھانا چاہتے ہیں, کارگو انشاءاللہ آل پورے پاکستان میں بڈو بھائی یہ کارگو بھی کر دے گا. نمبر ہمارے ویڈیو میں موجود ہے, آپ ان نمبر پہ کال کریں, واٹس ایپ کریں, آپ آ جائیں میرے بھائی. اگر میرے پاس آنا چاہتے ہیں میرے پاس آ جائیں, مندرا گوٹ فارم پر ڈیرہ غازی خان میں. کیونکہ میرے بھی بہت لوگ آپ کو منڈی میں جا کے نا آپ کو کیا کرتے ہیں, آپ کا دھوکہ کرتے ہیں, چیز دکھاتے کچھ ہے ہوتا کچھ ہے. آپ ایسا کریں میرے بھائی, جس کا اپنا ذاتی گوٹ فارم ہے نا اس کے ساتھ رابطہ کریں. اگر آپ جیسے ہماری ویڈیو دیکھ رہے ہیں, آپ ڈائریکٹ ہم سے رابطہ کریں گے, ہم سے ملیں گے, جو ریٹ سنتے ہیں نا اس میں مزید بھی ان میں کمی پیشی ہو سکتی ہے جو آپ کو ریٹ بتاتے ہیں. اچھا میرے بھائی, بہت لوگ ایسے ہوتے ہیں, کوئی بندہ لالچ دیتا ہے, کہتے ہیں ہم آپ کو جانور لے کے دیں گے, ہم آپ سے انعام لیں گے, اور میرے بھائی وہ کمیشن کو ایجنٹ ہوتے ہیں. آپ اگر گارنٹی کے ساتھ جانور لینے نا ہم سے رابطہ کریں گے, کیونکہ مالک سے رابطہ کریں گے. ہمارے پاس الحمدللہ پراپر کام کریں, الحمدللہ ہم تو وراثت سے کام کریں, ہمارے پاس تو ہر ٹائم جانور موجود ہیں الحمدللہ. بڈو بھائی سے ان کی قیمت لیتے ہیں اور کارگو کا شیڈول پوچھتے ہیں, ساری بات پوچھ کر انشاءاللہ آپ کو اس ویڈیو میں بتاتے ہیں. اچھا بڈو بھائی, آپ کے آل پورے پاکستان میں کارگو ہے یا نہیں ہے؟ پورے پاکستان میں کرتے ہیں کہ ان جانوروں کی ہم پورے پاکستان میں کارگو کرتے ہیں. اگر لاٹ آپ کو پسند ہے آپ ٹوکن دینا لگا کے آ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, ہم لاٹ روک دیں گے. آپ کل کے یا پرسوں کے ڈیٹ میں آ سکے تو وہ کوئی مسئلہ نہیں. اگر آپ کو جو جانور دکھا رہے ہیں ماشاءاللہ ایک ایک جانور کر کے بھی دکھائیں گے. جو آپ کو ان میں سے 1 یا 2 چاہیے نا, آپ ان کا بھی اسکرین شاٹ ہمیں دے سکتے ہیں, کیونکہ ہمارے ریٹ. اچھا بڈو بھائی یہ بتائیں, جو مندری بھیڑیں ہیں نا شیف ہے, اور یہ ابھی سستی ملیں گی یا عید کے بعد سستی ملیں گی؟ ابھی ان کا ریٹ نہ ہونے کے برابر ہے, ٹھیک ہے, دیکھیں نا ماشاءاللہ سے ان کا ریٹ ابھی نہ ہونے کے برابر. عید کے بعد ہر بندہ فارم میں بے توجہ دے گا, چھوٹے مندرے لے گا, مندری بھیڑے لے گا, آٹومیٹک ریٹ بڑھ جائے گے. اگر کسی دوست کو سیزن لگانا ہے جب مندری شیفٹ لینی ہے نا, وہ آج کل نکلے اس سیزن پہ لگائے, ٹھیک ہے. آج کل بہت مناسب جا رہے ہیں ریٹ. ویڈیو لگانے کا ہمارا مقصد یہی ہے, آپ کو آگاہی مل جائے نا کہ ریٹ کیسے جا رہے ہیں ڈیرہ غازی خان کے اوریجنل ریٹ. اگر آپ نے چیز لینی ہے نا اوریجنل ریٹ کا پتہ کرنا ہے تو ہمیں کال آپ نے لازمی کرنی ہے. ہم آپ کو بتائیں گے بڑے جانور کا کیا ریٹ ہے, اس سے چھوٹے کا کیا ریٹ ہے, اور 0 سائز کا کیا ریٹ جا رہا ہے ڈیرہ غازی خان میں, کیونکہ ہم اوریجنل ریٹ ہمارے سے نکالتے ہیں. اچھا بچوں بھائی, آپ ان کی ڈیمانڈ بتائیں, کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی جان؟ دیکھیں یہ ٹوٹل ہے 10 پیس. اگر کوئی دوست لے گا نا, کارگو پورے پاکستان میں ہے آل ڈریولی, کیونکہ کافی دوست کہتے ہیں جب روزی روٹی کی لاٹ ہو نا آپ ویڈیو کے اندر بھی ریٹ بتا دے. تو آپ ایسا کریں, آپ کال یا واٹس ایپ پہ ریٹ بتا دینا, یہ بالکل مناسب لاٹ ہے, آپ سستی لاٹ ہے, آپ کی سوچ سے بھی زیادہ سستی ہے. اگر کسی دوست کو چاہیے وہ کال کرے گا. باقی چسکا پالٹی سے ہماری معذرت ہے, کیونکہ ہم ان دنوں میں ہمارے پاس بھی ٹائم نہیں ہوتا, بہت مناسب ریٹ پہ کر کے آپ کو دے دیں گے.